हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज हम आने जा रहे हैं ब्लूटूथ एम्पलीफायर किट, जिसे हम इस होम थिएटर में फिट करेंगे। तो उससे पहले देखते हैं दोस्तों, उससे पहले प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, जिससे आपको हर नोटिफिकेशन मिलती रहे।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा इसका हमारा ब्लूटूथ एम्पलीफायर विथ थिएटर का होम थिएटर का साउंड बहुत ही अच्छा है, बहुत ही खतरनाक है। सब इसका बेस भी बहुत तेज है, इसलिए अब हम इसको पैक करके ने ये हमारा हो जाएगा होम थिएटर कंप्लीट। तो दोस्तों जैसा कि ये एम्पलीफायर बोर्ड है, या आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप या ऑनलाइन